दोस्तों आज हम लोग देखेंगे वॉशिंग मशीन की गियर बॉक्स के अंदर क्या क्या होता है। चलो चालू करते हैं और देखते हैं आज इसके अंदर क्या क्या निकलता है। गियर बॉक्स है एलजी का, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का। देखो इसके अंदर क्या क्या निकलता है, आज दिखाते हैं। देखो दोस्तों इसमें क्या क्या निकलता है। ये ख़राब था गियर बॉक्स, उसी को खोल के दिखा रहे हैं।